दिलीप कुमार को पाकिस्तान के जानब से निशान इम्तियाज अवार्ड क्यों दिया गया था दिलीप कुमार पिशावर से आखिर मुंबई क्यों गए और दिलीप कुमार ने कितनी फिल्में दी आज डालेंगे दिलीप कुमार की जिंदगी पे कुछ नजर बॉलीवुड के मशहूर और हर दिल अजीज अदाकार दिलीप कुमार वफात पा गए हैं तो आइए डालते हैं उनकी जिंदगी पे कुछ नजर जिन्होंने हमारा यूट्यूब चैनल फादीज इन्फो सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें प्रेस द बेल आइकन दिलीप कुमार अट्ठानबे बरस के थे दिलीप कुमार एक तबील अरसे से बीमार थे और उन्हें हालिया बरसों में कई बार अस्पताल ले जाना पड़ा था उनके हवाले से ये बताया जा रहा है कि उनको काफी अरसे से सांस की तकलीफ थी बॉलीवुड में ट्रेजिडी किंग के नाम से मशहूर दिलीप कुमार ने कई यादगार फिल्में भी की दिलीप कुमार ग्यारह दिसंबर 1922 को पिशावर में पैदा हुए और उनका नाम यूसुफ खान रखा गया उनके वालिद काम की तलाश में पाकिस्तान को छोड़कर मुंबई चले गए थे जहां बाद में दिलीप कुमार ने अपनी अदाकारी का लोहा मनवाया उनका नाम यूसुफ खान से बदलकर दिलीप कुमार रखा गया ताकि उन्हें हिंदी फिल्मों में ज्यादा काम मिल सके दिलीप कुमार की पहली फिल्म जवार भाटा थी जो 1944 में रिलीज हुई तहम उन्नीस में बनने वाली फिल्म अंदाज ने उनकी शोहरत में कई गुना इजाफा कर दिया इस फिल्म ने उन्होंने राज कपूर के साथ काम किया सन 1955 में देवदास फिल्म ने उन्होंने ऐसी अदाकारी की कि लोग उन्हें ट्रेजिडी किंग कहने लगे इसके बाद फिल्म मुगल आजम में उन्होंने मुगल शहनशाह जहांगीर का किरदार अदा किया ये फिल्म ब्लैक एंड व्हाइट में रिलीज हुई थी मगर दो में इसे रंगीन बना दिया गया दिलीप कुमार तकरीबन उन्नीस तक फिल्मी दुनिया का हिस्सा रहे उन्होंने विधाता दुनिया हिस्सादार और सौदागर जैसी हिट फिल्में भी दी। जाती जिंदगी की बात करें तो सन 1966 में दिलीप कुमार ने साथी अदाकारा सायरा पानू से शादी की दिलीप कुमार को अपनी खिदमत के लिए बहुत सारे अवार्ड दिए गए दिलीप कुमार को उन्नीस में पाकिस्तान के जानब से निशान इम्तियाज का एवार्ड भी दिया गया और यूं दिलीप कुमार अट्ठानबे साल की एज में वफात पा गए